आज मैं आपको पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने का घरेलू इलाज बता रही हूँ। दोस्तों, 1 चम्मच आपको शहद लेना है। शहद आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। इसमें आधा चम्मच मुलैठी और 1/4 चम्मच हरी इलायची पाउडर मिक्स कर लें। इसको आपको दिन में 4 से 5 बार लेना है। आपको पुरानी से पुरानी खांसी में भी राहत मिलेगी।